दोस्तों देख रहे हो हमारे पास MI5A का मदरबोर्ड है। मैं इसे थोड़ा जूम छोटा कर लेता हूँ। 1 2 3 4 सप्लाई हमारी है। सबसे पहले ये पिंक वाली ये हमारा रजिस्टर है डायोड से कर होते हुए। इसका नाम देख लेते हैं थोड़ा जूम करके। CDCHS डिटेक्टेड, यानी ये हमारे जो हेडफोन है ना उसे डिटेक्ट करता है। हेडफोन लगी या नहीं लगी, तो ये हम इसी से चेक कर सकते हैं। और ये हमारे किस पे जाके लग रहा है, किस लाइन मतलब किस आईसी से हमारा कनेक्टेड है, पावर आईसी। तो दोस्तों पावर आईसी पे एक रजिस्टर लगा हुआ है 20K, यानी 220 किलो ओम का हमारा रजिस्टर है। ये भी चेक कर लेना। ये आपको चेंज करना पड़ेगा, सेम टू सेम लगाना पड़ेगा, तभी ये काम करेगा। ओके फ्रेंड्स, जैसे होता है ये लीकेज हो जाए, यहाँ से लीकेज हो जाए तो भी हमारी हैंड फ्री आ जाती है। और अगर जैसे पानी में भीग जाए या फिर कुछ हैंड फ्री शो करने लग जाती है, तो इसमें हमारे ये कैपेसिटर को आप हटा दोगे ना। मान लो ये हैंड फ्री से दिक्कत आ रही है आपको, और ये डायोड या ये चीज़ को हटा दोगे ना, तो आपके हैंड फ्री जो डिटेक्शन का काम है ना, जो CPU को पता लगता है, वो बंद हो जाएगा और आपका ईयरफोन लगेगा नहीं, लेकिन दोबारा आपका वो ईयरफोन हट जाएगा। तो ये सोल्यूशन इससे हो सकता है। उसके बाद ये 2 3 लाइन और हैं। बैगनी वाली देख लेते हैं हम। ये रजिस्टर से होते हुए डायोड पर, फिर यहाँ से सप्लाई पिन होते हुए ये कोयल पर होते हुए, वो कोयल डायोड है छोटा वाला, इससे होते हुए ये लेफ्ट और राइट, ये 2 सप्लाई हैं हमारी। दोनों सप्लाई हमारे देख लेते हैं। दोनों आप देख ही चुके हो आगे। ये भी हमारे पावर आईसी से जुड़ी हुई है। इन पर आपको अच्छे से गौर कर लेना है। रजिस्टर होता है हमारा, इनसे सप्लाई मिलकर बनकर पावर आईसी से, टोटली पावर आईसी से कनेक्टेड है ये। CPU वगैरह से हमारे से कुछ कनेक्टेड नहीं है। और माइक, इसे देखते हैं। माइक CDC माइक 2, यानी हेडफोन वाला माइक, यानी लीड से जो हमारा माइक चलता है वो इसकी वजह से है। ये सप्लाई, इसकी सप्लाई यहाँ से भी है। इसको आप, ये रजिस्टर होता है डायोड, टच की डायोड होता है। ये हमारा माइक देखते हैं कहाँ जा रहा है। हेडफोन के पास पहुँच गया। तो ये छोटे से कैपेसिटर से होते हुए कहाँ जाकर रुकेगा भाई, इतना लंबा शॉट ले लिया यार। पावर है इसी में, सारा कुछ मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। आप अच्छे से एक एक सप्लाई चेक करके आपको जो प्रॉब्लम डाउट होती है वो क्लियर कर सकते हो। थैंक यू फ्रेंड।